सो गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू डे 4। आज निकल रहे हूँ मैं तेजपुर के लिए और बाहर वेदर काफ़ी ठंडा है, तो कुछ ऐसा है नज़ारा। अभी 6 बज रहा है मॉर्निंग का, तो अभी निकलेंगे। लगेज पहुँच गया अपना नीचे और लगेज वगेज बांध के डायरेक्ट टू तेजपुर। वहाँ पे अपना बाइकर फैमिली वेट कर रहा है अपना। काफ़ी सालों बाद मिलेंगे तो मज़ा आ जाएगा। আপুনি আমাৰ ইফালে গ'লে ফোন কৰিব, নাম্বাৰ আছে আপোনাৰ ওচৰত? ঠিক আছে, আহিছোঁ। কিবা যদি থাকি গ'ল ন, আপুনি মোক এবাৰ ফোন কৰি দিব যদি থাকি গ'ল, আৰু পিছত তেজপুৰত পঠিয়াই দিলে মানে লৈ ল'ব আৰু। ঠিক আছে, আহিছোঁ। सो 6 बजे तो निकलने का प्लान था और पर 6 बजे निकलना हुआ नहीं। अब 6:30 हो गया। पैकिंग वैकिंग थोड़ा ये वो सब कुछ सही करने में, तो अभी यहाँ से निकल के डायरेक्ट पहुँचेंगे तेजपुर शाम तक। और वहाँ पे इंतज़ार कर रहा है हमारा मिस्टर हल्क एंड फैमिली। सो मिस्टर हल्क एंड फैमिली को तो टाइम देना पड़ेगा। बस अब चलते रहे। तो अभी पहुंचने वाले हैं जंग, और जंग में तो रुकना नहीं है, रुकेंगे जसवंतगढ़ में। सब ब्रेकफास्ट कर लेंगे, पता नहीं लंच कहाँ होगा, पर देखेंगे। फ़िलहाल तो भूख बहुत लगा है। हेलो, हाँ, हैप्पी जर्नी, थैंक यू। आप कहाँ से? यहाँ से? हाँ, क्या नाम है? तेंजिंग जोलमा। ओके, बाय बाय, थैंक यू। यहाँ के बच्चे काफ़ी क्यूट है यार, ये सब चीज़ें मोटिवेट करते रहते हैं। चलते रहो। सुबह सुबह यार इधर गाड़ी भी बहुत कम चलता है। बस सूमो यहाँ तवांग से 5 बजे निकल जाते हैं, अराउंड शाम तक तो पहुँच ही जाते होंगे तेजपुर। तो अभी पहुँचने वाले हैं जसवंतगढ़, और बादल मेरे साथ साथ चल रहे हैं। थोड़ा धूप आ गया तो थोड़ा शांति है, लेकिन फिर भी बहुत ठंड है। बर्फ पूरा ऊपर तो पूरा जमा हुआ है बर्फ। उधर तो वाटरफॉल भी काफ़ी जम गया है। ये लोग जा रहे हैं रोड कंस्ट्रक्शन और रोड क्लीनिंग के लिए। वेदर फोरकास्ट तो कल परसों पूरा स्नोफॉल दिखा रहा है, तवांग में भी 50% चांसेस। सो जो मैनू धूप लग जावी, तेरी गर्मी पै जावा।
ऑलमोस्ट पहुंच गए जसवंतगढ़ TCP। तो यहाँ करेंगे ब्रेकफास्ट। जसवंतगढ़ कैफेटेरिया। सर इधर पार्क कर सकते हैं ना? इधर पार्क कर सकते हैं ना? मॉर्निंग सर। सर क्या मिल जाएगा? डोसा? ठीक है। हाँ 1 किलो। चाय होगा ना बाहर ना? ठीक है। तो ये जसवंतगढ़ कैफेटेरिया, यहाँ पे भी इंडियन आर्मी के लिए बहुत लोगों ने बहुत मैसेजेस लिखे हैं। अभी खाएंगे डोसा इडली बड़ा पाव। तो धूप में बैठते हैं थोड़ा सा। सर इधर बैठ सकते हैं ना? बहुत दिन बाद धूप देखने को मिला इधर। तो खा रहा हूँ डोसा, चाय भी पी लिया। अब निकलेंगे यहाँ से। तो कर लिया ब्रेकफास्ट और अब मैसेज भी एक इंडियन आर्मी के लिए दे दिया सबके साइड से। तो अभी निकलते हैं। तो पहुंच गए हम लोग सेला, और आज बर्फ़ नहीं है उतना, तो अच्छा है, मतलब अच्छा एक पॉइंट है आज बर्फ़ नहीं होने की वजह से। तो अभी ये है हाल। और यार चेन लगा के आ रहे हैं, तो आगे मतलब स्नो अच्छा खासा पड़ा हुआ है। ओ माय गॉड क्या ठंड है यार। तो यहाँ से बैसाखी तक एक चैलेंजिंग रोड होता है ये, और यहाँ हर कोई चेन लगा के ऊपर आ रहा है। यार सामने तो कौन सा गाड़ी है ये भी दिखाई नहीं दे रहा है। चलो इन्होंने हैज़र्ड तो जला दिया कम से कम। बेटर होगा कि मैं इस गाड़ी के पीछे ही रहूं, ताकि मुझे पता चलता रहे और विजिबल हो सब कुछ। तो ये है चाइना में। उधर आइसक्रीम पार्लर भी है, ग्रोसरी स्टोर भी है, और यहाँ पे कुछ टैंक्स रख दिया है। हम लोग को टैंक्स देखने को मिल रहा है। बॉल ऑफ फायर म्यूजियम। ये अब सब कुछ निकलते हैं अभी तेजपुर के लिए।
तो ये बॉल ऑफ फायर म्यूज़ियम, काफ़ी सुंदर जगह है। यहाँ पे रोड ब्लॉक कर दिया, कुछ कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ये पता नहीं कितने देर के लिए किया है, तो डेफिनेटली ज़्यादा देर रुक जाऊँगा तो यहाँ पे। तो यहाँ पे बन रहा है एक टनल, ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, यानी 2023 में इसको खोल दिया जाएगा। ये कम से कम 3 से 4 किलोमीटर कट कर देगा ये ऑफ रोड्स को। और जस्ट कुछ देर पहले निकले ही हैं हम लोग, ये रोड ब्लॉकेज से। मैं कैमरा ऑन करना भूल गया था BRO वाले के साथ बात करते करते। काफ़ी मतलब 1 घंटे जैसे रोक दिया उन्होंने। भालुकपोंग इस 49 किलोमीटर्स। एक जगह है ऊपर में बहुत फॉग रहता है, तो उसी की वजह से ये टनल बनाया जा रहा है, उस एरिया की वजह से, क्योंकि 90% ऑफ द टाइम उस एरिया में फॉग रहता ही है, ये BRO वाले ने मुझे बोला। तो इसी की वजह से ये टनल बनाया जा रहा है। तो यहाँ पर हो गया ये टनल। थोड़ा सा और लंबा होता तो और सही होता, क्योंकि फॉग तो काफ़ी दूर तक है लग रहा है। दिन रहते रहते ही नीचे जाना पड़ेगा, नहीं तो बहुत बुरे से फंस जाऊँगा यार। ये लो 5 किलोमीटर नहीं तो मुझे अभी 10-15 किलोमीटर लग रहा है अभी, पर फिर भी यहाँ का सीन पीछे से तो बहुत बेटर है। वाह क्या सुंदर वाटरफॉल है, छोटा मोटा सुंदर है, पर ये फॉग बहुत तंग करके रखा है यार। ये सीन देखो क्या मस्त सीन है। लोग रुक जाते हैं यहाँ पे फोटो खींचने के लिए, ये रुक गए फोटो खींचने के लिए। নবীন ভাই আহি পালে, তাৰ টাৱাঙৰ পৰা আহিছে, 8 ঘণ্টামান আহি পাই গৈছে তেজপুৰ দেই। এখন বাহন লৈ আহিছে KTM ডিউক, একদম পুৰা গিয়াৰত আছে, তো মজা লাগি আছে। ৰাহুল উত্তমো আছে ৱেলকাম কৰিবলৈ, বঢ়িয়া। So it's the last day and I'm going home today. कैसा चला गया पता नहीं। No, Halkan family no. बहुत ভাল লাগিলে নবীন অহাৰ কাৰণে। মই ডিব্ৰুগড় থাকোঁতে আমি খুব আগতে ফ্ৰিকুৱেণ্ট লগ পাই আছিলোঁ। এতিয়া মই তেজপুৰলৈ অহাৰ পিছত ই ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিলে আৰু নিমন্ত্ৰণ দিছোঁ, আহি থাকিবলৈ কৈছে মাজে মাজে, আৰু তেনেকৈ আৰু আহি থাকিলে লগ পোৱা হৈ থাকে। সেয়াই আৰু কি ক'ম আৰু বাকী ভালে ভালে ঘৰ গৈ পা আৰু। Thank you. So you're packed and ready to go.
So I'll miss all the people I met in this journey when I'm taking back some good memories with me. ভালেখিনি মেমৰিজ লৈ গৈ আছোঁ. So this is his radian stone. He's using an copy of SC projects. So this is the Institute of Mental Hospital, Tezpur. Vivek will leave for Guwahati around 9 a.m. So he just came out to drop me. So waiting for fuel up. Full tank কৰি দিয়ক almost. অলপমান থৈ দিব আৰু धीरे से फ्यूल का मीटर ऊपर आ जाएगा. अब कोई टेंशन नहीं घर तक, सिर्फ भूख के अलावा. So finally we have crossed Kaziranga and Bokakhat is around 10 kilometer. भूख लगा है जोरों का. Oh yeah. तो आके रुक गया हूँ अभी बोरलुइट में, जस्ट जोरहाट क्रॉस करके. तो यहाँ से खा के उसके बाद निकलूँगा आगे. That's slow আছে চাগে এইটো है. तो हो गया ब्रेकफास्ट और अभी वहाँ पे कुछ लोगों ने यूट्यूब चैनल और इंस्टा आईडी मांगा तो हमने शेयर कर दिया और अभी डायरेक्ट तिनसुकिया. गॉट द न्यूज़ दैट अभी फिर कोविड बहुत लोगों को हो रहा है और फिर से शायद कोई नया SOP आ जाएगा और फिर ये रेस्ट्रिक्शंस आ जाएंगे फिर. So finally reached home. So finally I'm back home after a long time and had an amazing ride, and this was one of the best ride of my life I have ever covered. Such places, and this is start of my vlogging journey again. And what will I say about Tawang? I will just say that go visit, enjoy the nature, the snow. The journey was challenging, but definitely it was worth it. This stunning view with snow-capped mountains, waterfalls, beautiful Buddhist monasteries, and those people were lovely. I got to know about new cultures and got to know a lot of stories from the locals. So I would recommend everyone, just take your motorcycle, gear up and hit the roads. Thanks for watching my vlog, and I hope you all enjoyed it as much as I did in the journey. Keep supporting, keep loving, and ride safe. Thank you.